दोस्तों नमस्कार। एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है हमारे वीडियो में। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि किस प्रकार गोड्डा रेलवे स्टेशन जो अभी बिल्कुल अधूरा है, उसी प्रकार आज मैं बांका में हूं। और ये देखिए बांका रेलवे स्टेशन आप देख सकते हैं किस प्रकार अधूरा है। मतलब ये कह सकते हैं कि 10 साल एनडीए सरकार की हो गई है, लेकिन फिर भी इन स्टेशनों का जो निर्माण है वो अधूरा है। ये देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, बिल्कुल ये देखिए कैसा है। ये एकदम हॉल्ट की तरह अब फिलहाल बनना शुरू हुआ है, लेकिन दुर्भाग्य 10 साल पूरे हो जाने के बावजूद ये स्टेशन अभी बन के तैयार नहीं हुआ है। ये लापरवाही किसकी है ये आप कमेंट बॉक्स में बताएं। दोस्तों ये देखिए बांका रेलवे स्टेशन पर मात्र एक ओवरब्रिज है। ये देखिए, इसके अलावा कोई भी ओवरब्रिज नहीं है। सोच सकते हैं कि कितनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता होगा यहाँ के यात्रियों को।